लग्जरी कार्स आपको मिलेंगी। वी स्टार्ट आवर रेंज फ्रॉम 5 to 6 लाख एंड अबव वी कैन गो टिल 75 लाख और 80 लाख। 5 से 6 लाख से गाड़ियों की स्टार्टिंग रेंज यहाँ पे शुरू हो। Saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, I think you're my subsistence. Hey you, or am I wrong? वेलकम टू माई कंट्री माई राइड। तो दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है माई कंट्री माई राइड के एक और ब्लॉग में। तो दोस्तों आज आप सोच रहे होंगे कि आज इरफान भाई आपको कहाँ लेके आ गए हैं। तो आज मैं जिस जगह आपको लेके आया हूँ वो लेके आया हूँ आपकी डिमांड पे, क्योंकि आपकी बहुत सारी डिमांड रहती थी कि लग्जरी गाड़ी दिखाओ, लग्जरी गाड़ी दिखाओ, लग्जरी गाड़ी दिखाओ। तो आज आपका भाई आपको लग्जरी गाड़ी दिखाने के लिए आ गया। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख ही पा रहे हैं, ये खड़ी हुई है ऑडी टीटी। और आप सोच रहे होंगे कि आज हम कहाँ पे आए हैं। तो आज इस डीलर के पास आए हैं, आप उनका नाम देख सकते हैं, बोर्ड पे सामने लिखा हुआ है। तो आज हम आए हैं सागर मोटर्स पे और इनके पास यहाँ पे एक से एक लग्जरी गाड़ी आपको मिलेगी। और आप जिस ब्रांड का नाम दिमाग में सोचते हैं उस ब्रांड की गाड़ी भी यहाँ पे अवेलेबल है। तो सारी गाड़ी की डिटेल हम एक्सप्लोर करेंगे और एंड में भैया से मिलवाऊंगा भी जो यहाँ पे ऑनर है, क्या क्या फैसिलिटीज़ यहाँ पे मिल जाती है। तो इस वीडियो को पूरा देखना एंड तक, और अगर अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ये लाल कलर का बटन दबा के अगर वो चैनल पर नए हैं। और अगर ज़्यादा बातें मुझसे करनी है और मुझसे कनेक्टेड रहना है तो इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर लेना, यहाँ पे उसका यूज़र नेम आ रहा है। और अब ज़्यादा टाइम ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और आपको दिखाता हूँ सागर मोटर का लग्जरी गाड़ियों का एक बहुत ही अच्छा कलेक्शन जो यहाँ पे खड़ा हुआ है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। ऑलराइट दोस्तों, तो जैसा कि अब आप लोग देख सकते हैं इस टाइम हम खड़े हुए हैं सागर मोटर्स की डीलरशिप पे। हमारे साथ है यहाँ के ऑनर। तो सबसे पहले भैया का नाम जानेंगे। भैया हमारे भी उसका नाम बताइए। सूरज कालरा हमारा नाम है और सागर मोटर्स हमारी फर्म का नाम है। और लग्जरी कार सारी की सारी आपके लिए खड़ी हुई हैं और आपके जितने भी भाई देख रहे हैं सबके लिए हमारे पास है एंड वी आर रेडी टू सर्व ईच एंड एवरी पर्सन ओवर हियर। तो सागर मोटर के एक ऑनर हैं हमारे साथ में भैया, जो हमें सारी गाड़ियों की यहाँ पे डिटेल बताएंगे। तो सबसे पहले इनका वेलकम करेंगे माई कंट्री में। तो सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है और हमारे व्यूअर्स के हेलो हेलो एवरीवन। तो भाई भैया के साथ सारी गाड़ियों की डिटेल एक्सप्लोर करेंगे। तो भैया अपने पास सारी लग्जरी गाड़ी खड़ी हैं। 100% सर, A to Z सारी लग्जरी कार्स आपको मिलेंगी। वी स्टार्ट आवर रेंज फ्रॉम 5 to 6 लाख एंड अबव वी कैन गो टिल 75 लाख और 80 लाख। 5 से 6 लाख से गाड़ियों की स्टार्टिंग रेंज यहाँ पे शुरू हो जाती है। तो अब ज़्यादा टाइम ना लेते हुए भैया शुरू करेंगे मेरी डिटेल गाड़ियों की। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले आपको दिखाता हूँ आपकी फेवरेट गाड़ी ऑडी। तो ऑडी से शुरू करते हैं। ऑलराइट, तो दोस्तों इस टाइम अब आप देख सकते हैं इस टाइम हम खड़े हुए हैं, बहुत लोगों की फेवरेट गाड़ी है ये और ड्रीम कार भी मानी जाती है। दिस इज ऑडी टीटी। तो भैया थोड़ी सी डिटेल पूछते हैं, तो भैया इसकी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन बताइए कि कौन सी गाड़ी है पहले। ये सर ऑडी टीटी है और 2013 मॉडल है ये और फर्स्ट ओनर है और सिर्फ 12,000 किलोमीटर ये चली हुई है। एंड 30 लाख रुपीज़ इज आस्किंग प्राइस। तो प्राइस हम बता रहे हैं क्या ये नेगोशिएबल है? ऑन टेबल है, 100% ऑन टेबल ये नेगोशिएबल है। अगर आप इनके पास विजिट करेंगे तो आपको ऑन टेबल नेगोशिएबल प्राइस हो जाएगा। बट आप एक बार गाड़ी की लुक देखिए, आप चारों तरफ से अगर गाड़ी देखने की कोशिश करें तो आपको देखिए कितनी ही प्रीमियम गाड़ी है। ऐसा लग रहा है जैसे शोरूम से अभी निकल के ही आई है, बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन में। और वाइट कलर इतना फेवरेट होता है लोगों का और 2 डोर गाड़ी है और अमेजिंग लुक है। और अंदर से भी मैं आपको इसकी लुक दिखाने की कोशिश करता हूँ। अगर मैं आप दरवाज़ा खोल के अगर मैं अंदर से दिखाऊँ आपको ये गाड़ी, तो अंदर से अगर आप देखें इस गाड़ी को तो अंदर से कितना ही बढ़िया इसका इंटीरियर है इस गाड़ी का। और अंदर से आप देख सकते हैं 2 बंदों की गाड़ी है ये, कन्वर्टेबल नहीं है लेकिन हाँ अंदर से बहुत अच्छी गाड़ी है, प्रीमियम लुक में खड़ी हुई है। आप देख सकते हैं चारों तरफ बहुत अच्छी लेदर सीट्स भी लगी हुई हैं। और अगर आगे इसका स्टीयरिंग देखेंगे अगर आप स्पीडोमीटर, तो वो भी कितना अमेजिंग है।
तो जो भी इस गाड़ी में इंटरेस्टेड है वो भैया को कांटेक्ट कर सकता है, नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया रखा है, सागर मोटर्स पे एक से एक प्रीमियम गाड़ी खड़ी है। तो अब आपको लेकर चलता हूँ अगली गाड़ी पे, जो अगली गाड़ी इनके पास खड़ी हुई है। तो चलिए अब दूसरी गाड़ी के पास चलते हैं। ओके दोस्तों, तो इस टाइम जैसे कि आप देख सकते हैं सागर मोटर्स पे मैं आपके लिए लग्जरी गाड़ियाँ एक्सप्लोर कर रहा हूँ। सूरज भाई हमारे साथ में जो हमारी बहुत अच्छी हेल्प कर रहे हैं। सर ये है BMW। तो सूरज भाई इसकी थोड़ी सी डिटेल बताओ कि ये गाड़ी है कौन सी पहले। सर ये BMW 5 सीरीज है 520D। ओके। और ये सिर्फ 2011 मॉडल है। ओके। और सिर्फ 36,000 किलोमीटर चली है। ओके। और डीजल वेरिएंट है और इसका एक्सपेक्टेड प्राइस सर 16.5 लाख। आस्किंग प्राइस जो भैया यहाँ पे बता रहे हैं वो है 16.5 लाख। और अभी हमारी बात भी चली थी, सूरज भाई से मैं बात कर रहा था BMW परचेज करनी है और वो कह रहा है कि मेरे को व्हाइट कलर समझ नहीं आता, मेरे को ब्लैक में चाहिए। तो भैया ब्लैक में ये गाड़ी अवेलेबल हो जाएगी? बिल्कुल बिल्कुल सर, हमारे पास काफ़ी स्टॉक होता है और यही कार मेरे पास एक ग्रे कलर में भी है और एक ब्लैक कलर में भी है। स्टॉक हम लोग यहाँ पे रिपीटेड नहीं खड़ा करते हैं, वी हैव पार्किंग इन एवरीथिंग। ओके। बट स्टॉक काफ़ी होता है, अगर किसी को और कोई कार सेम रेंज में चाहिए या और ऑप्शन चाहिए तो वेरी मच अवेलेबल है। तो कितनी अच्छी यहाँ पे आपको फैसिलिटीज आपको मिलती है। तो आप जो भी गाड़ी में आपके दिमाग में लग्जरी गाड़ी है, आप सागर मोटर्स पे कॉन्टैक्ट करके पता कर सकते हैं और हो सकता है कि आप अपनी डील को यहाँ पे क्रैक कर लें। तो अब लेके चलता हूँ आपको पीछे जो गाड़ी खड़ी हुई है भी एक लग्जरी गाड़ी के सेगमेंट में ही है। तो इस गाड़ी की डिटेल हमें बताएंगे सूरज भाई। सूरज भाई ये कौन सी गाड़ी है? ये भैया हुंडई एलांट्रा है, न्यू शेप, जो करंट शेप आज आ रही है। ओके। और ये 1 ईयर ओल्ड है, सिर्फ 1 साल पुरानी बस? बिल्कुल 1 साल पुरानी है भैया। अच्छा। और ये 25,000 किलोमीटर चली है, डीजल में है ये वेरिएंट। ओके। और इसका न्यू कार का प्राइस है 18,50,000 और हम आपको ये 13 लाख रुपीज़ की कार दे देंगे। एंड अगेन इट इज़ अ नेगोशिएबल प्राइस। अगेन इट इज़ अ नेगोशिएबल प्राइस। और जो ये यहाँ पे डिमांड कर रहे हैं वो कितना था? 13 लाख। 13 लाख रुपए में आपको, आप देख के गाड़ी ऐसा नहीं लगता कि ये गाड़ी कोई प्री ओन गाड़ी है, ऐसा लगता है कि शोरूम ही है सागर मोटर्स का और वहीं से गाड़ी का आप बाय कर रहे हैं। तो जो भी इस गाड़ी में इंटरेस्टेड है वो आ सकता है, नंबर दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। तो अब दिखाता हूँ और गाड़ी। ओके, तो दोस्तों इस टाइम सूरज भाई के साथ हम लग्जरी गाड़ियाँ आपके लिए एक्सप्लोर कर रहे हैं। तो इस टाइम जिस गाड़ी के पास हम खड़े हैं, आप सबको वैसे पता ही है ये गाड़ी है कौन सी। दिस इज होंडा सिटी। आप थोड़ी सी कंडीशन देखिए गाड़ी की और सूरज भाई से थोड़ी सी डिटेल लेता हूँ। सूरज भाई कौन सी गाड़ी है वैसे? सर ये 2014 दिसंबर का मॉडल है और ये डीजल वेरिएंट है, टॉप मॉडल विद सनरूफ। ओके। सनरूफ भी है इस गाड़ी में, आप पीछे देख सकते हैं। हाँ जी सर। और ये 50,000 किलोमीटर अराउंड चली है विद सर्विस रिकॉर्ड। ठीक है। एंड फर्स्ट ओनर है सर। ये 7,50,000 की रेंज में आ जाएगी। 7,50,000 की आपको होंडा सिटी यहाँ पे अवेलेबल है। और दिस इज टॉप मॉडल। हाँ जी सर, ये बिल्कुल टॉप मॉडल है। ये न्यू 15,80,000। और गाड़ी की कंडीशन देख के आप बता नहीं सकते कि ये यूज्ड कार है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ, दिस इज XUV 500। सूरज भाई से इसकी थोड़ी सी डिटेल लेके बता। सर ये XUV 500 है और ये 2015 मॉडल है। ठीक है। और W6 वेरिएंट कहते हैं इसको। ठीक है। और ये कार दे देंगे सर हम आपको 8,75,000। 8,75,000 की आपको XUV 500 अवेलेबल है सागर मोटर्स पे। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो यहाँ पे आ सकता है और अपनी डील को क्रैक कर सकता है। ठीक। ऑलराइट दोस्तों, तो अब आप देख सकते हैं, अब जिस गाड़ी के आगे हम खड़े हैं ये भी एक अपने सेगमेंट की लग्जरी गाड़ी मानी जाती है। तो सूरज भाई के पास चलते हैं और पूछते हैं इसकी थोड़ी सी डिटेल्स। सर ये करोला ऑल्टिस है। ठीक है। और ये 2 इयर्स ओल्ड है, 2016 मॉडल है। ठीक है। और डीजल वेरिएंट है सर ये। ठीक है। और ये चली है सर आपकी 40,000 किलोमीटर एंड न्यू कार इज फॉर 20 लाख रुपीज एंड वी विल गिव दिस कार फॉर 13,50,000। दैट इज नेगोशिएबल। अब इट नेगोशिएबल प्राइस है 13,50,000। 50,000 की आपको गाड़ी मिल जाएगी और आप कंडीशन देख सकते हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो विजिट कर सकता है। मैं एड्रेस आपका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है विद फ़ोन नंबर, तो आप भैया को कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। और गाड़ी की आप कंडीशन देखिए, कितनी ही बेहतरीन कंडीशन में गाड़ी लग रही है। और कलर तो फैमिली कलर मान जाता है मेरे हिसाब से, लेकिन बहुत अच्छा कलर है। और अब दिखाता हूँ आपकी फेवरेट गाड़ियाँ भी यहाँ पे खड़ी हुई हैं। जैसे कि आप लोग बहुत डिमांड कर रहे थे मेरे से कि सफारी नहीं दिखाई, स्कॉर्पियो नहीं दिखाई, तो इनके पास सफारी, स्कॉर्पियो से लेके BMW, ऑडी, जैगुआर तक गाड़ी यहाँ पे अवेलेबल होती हैं। तो अब चलते हैं भैया सफारी देखने। 100% सर। तो चलिए वहाँ चलते हैं, आइए। ऑलराइट दोस्तों, तो इस टाइम मैं आपसे थोड़ा सा दूर खड़ा हूँ। दूर क्यों खड़ा हूँ? क्योंकि मैं आपको दिखाने वाला हूँ आपकी फेवरेट गाड़ी, जिसकी आपने मेरे से इतनी ज़्यादा डिमांड करी, और वो गाड़ी थी सफारी। आप देख सकते हैं वाइट कलर में ब्रांड न्यू कंडीशन में खड़ी हुई है सागर मोटर्स पे। तो सूरज भाई मेरे साथ में। तो सूरज भाई थोड़ी सी डिटेल बताओ इस गाड़ी की कि ये गाड़ी कौन सी है वैसे?
सर ये सफारी स्टॉर्म है। अच्छा। और ये टॉप मॉडल है VX मॉडल। ठीक है। 2014 मॉडल है। ठीक है। और ये 45,000 अराउंड किलोमीटर चली हुई है विद सर्विस रिकॉर्ड्स एंड एवरीथिंग। ठीक है। एंड ये फर्स्ट ओनर है, दिल्ली नंबर है। एंड दिस कार विल कॉस्ट यू अराउंड 7,25,000। मॉडल क्या था भाई ये? सर 2014। 2014 मॉडल है। और वैसे सफारी वैसे नई कितने की आती होगी? सर नई अब इस समय 17.5 लाख रुपए की आ रही है। 17.5 लाख रुपए की टॉप मॉडल। तो अब आप कहेंगे अब हम कौन सी गाड़ी की बात करने वाले हैं, तो अब आपको लेके चलता हूँ दूसरी साइड। तो जो आपकी गाड़ी की जो आपने मुझसे डिमांड करी थी कि भाई स्कॉर्पियो भी दिखाओ, स्कॉर्पियो दिखाओ, तो आप देख सकते हैं ब्रांड न्यू कंडीशन में वाइट कलर में यहाँ पे सागर मोटर्स पे स्कॉर्पियो भी आपको अवेलेबल हो जाती है। तो सूरज भाई के पास चलते हैं और पूछते हैं सबसे पहले कि कौन सा मॉडल है स्कॉर्पियो का। और सर ये 2016 दिसंबर का मॉडल है। ठीक है। और सिर्फ 35,000 किलोमीटर चली हुई है विद सर्विस रिकॉर्ड। ठीक है। अगेन फर्स्ट ओनर है, दिल्ली नंबर है। ठीक है। और ये 10,50,000 की रेंज में आ जाएगी। भी इंटरेस्टेड है वो सागर मोटर्स पे कांटेक्ट कर सकता है, नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है भैया का। और भैया एक चीज़ और पूछनी थी वैसे मैंने आपसे कि जो हम सारी गाड़ियाँ देख रहे हैं, क्या हमारे पास सारी गाड़ियाँ फर्स्ट ओनर होती हैं? सर सारी गाड़ियाँ फर्स्ट ओनर होती हैं और सारी गाड़ियाँ विद सर्विस रिकॉर्ड होती है। ठीक हम है। आपको रिटर्न में गारंटी देने के लिए तैयार हैं। हम ऑन आर लेटर हेड्स की हमारी गाड़ियाँ विद सर्विस रिकॉर्ड हैं एंड ओरिजिनल किलोमीटर्स पे हैं। एंड प्लस में आप गाड़ी जोन सी भी हमसे लें, पहले आप कंपनी चेक कराएं, उसके बाद पैसे दीजिएगा। वी डू नॉट हैव एनी ऑब्जेक्शन। बहुत अच्छी डील करते हैं, मार्केट में बहुत बड़ा नाम है और इनको मार्केट में बैठे हुए 30 साल हो गए हैं। तो इनके पास जब आप आएंगे तो निराश होकर नहीं जाएंगे। तो जो भी कांटेक्ट करना चाहता है नंबर डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकता है। ठीक है, तो अब चलते हैं अंदर का स्टॉक देखने भी, आइए। जैसे कि इस टाइम मैं आपको लेके आ चुका हूँ सागर मोटर्स की डीलरशिप के अंदर, और अंदर भी इनके पास प्रीमियम गाड़ियाँ खड़ी होती हैं। तो सूरज भाई इस टाइम अंदर आपको 2 गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस ब्लैक ब्यूटी की। सबसे पहले ये गाड़ी के बारे में बताओ, ये गाड़ी है? ये होंडा सिटी है सर। और ये 2014 मॉडल है, डीजल में है। अगेन टॉप मॉडल विद सनरूफ एंड एवरीथिंग। एंड सिर्फ 30,000 किलोमीटर सिर्फ 30,000 किलोमीटर चली है, ये आप नोट करें। और कितनी इसकी आस्किंग प्राइस है? ये सर 775 की आपको। ये आपको मिल जाएगी 775 की, एंड दैट इज नेगोशिएबल। अगेन सर 100%। अगेन नेगोशिएबल है। अब अंदर लेके चलता हूँ जिस गाड़ी की मार्केट में डिमांड तो रहती रहती है, दैट इज स्कोडा सुपर। आई गेस ये सुपर भी है? बिल्कुल सर, एग्जैक्टली। ये न्यू शेप सुपर है। ओके। 2014 वेरिएंट है ये। ठीक है। और इसको DRL लाइट्स वाला वेरिएंट कहते हैं, जो 2014 में ही लॉन्च हुआ था। बिल्कुल। एंड ये 2014 मॉडल है एंड 60,000 किलोमीटर चली है विद सर्विस रिकॉर्ड। एंड टॉप मॉडल है एलिगेंस। ओके। हाँ जी, ये आ जाएगी आपकी 13 लाख रुपीज़ की रेंज में। एंड दिस न्यू कार इज फॉर 34 लाख। न्यू कार इज फॉर 34 लाख। और आपको आधे से भी कम में, मैं कहूँगा बिल्कुल आधे से भी कम में यहाँ पे अवेलेबल है। जो भी इंटरेस्टेड है सुपर के अंदर या किसी भी गाड़ी के अंदर जो हमने आपको दिखाई है, डिस्क्रिप्शन चेक कर सकता है, कॉन्टैक्ट कर सकता है सागर मोटर्स पे, नंबर दिया हुआ डिस्क्रिप्शन में। ऑलराइट दोस्तों, तो जैसा कि इस टाइम आप देख सकते हैं, इस टाइम मैं हूँ मर्सिडीज के अंदर खड़ा हुआ। और इस गाड़ी की आप विश्वास भी नहीं कर सकते कितनी ही प्यारी गाड़ी है। और ये गाड़ी सिर्फ और सिर्फ 20,000 किलोमीटर चली है और मॉडल है ये सन 2013 का। और आप विश्वास नहीं करेंगे, ये गाड़ी आपको सिर्फ और सिर्फ 15 लाख रुपए में अवेलेबल है। और आप इसकी कंडीशन देखिए गाड़ी की, सबसे पहले ऐसा लगता है जैसे ब्रांड न्यू गाड़ी शोरूम से निकल के आई है। तो जो भी इस गाड़ी में इंटरेस्टेड है वो कॉन्टैक्ट कर सकता है सागर मोटर्स पे। एड्रेस दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में और भैया का नंबर भी दिया हुआ है। और जहाँ तक हमने यहाँ पे गाड़ियाँ कवर करी हैं, जो हमारी ओपिनियन है आपको बताने के लिए, यहाँ पे जो गाड़ियाँ बहुत ही कम चली हुई हैं और बहुत ही वेल मेंटेन गाड़ियाँ हैं। अगर आप कैमरे में अगर आप देखेंगे, अगर आप जस्टिस करें कैमरा, तो गाड़ी पे कोई स्क्रैच दिखता ही नहीं है। और अगर आप बिलीव नहीं करेंगे तो आपको खुद यहाँ पे विजिट करें, आप यहाँ पे आएँ और आप यहाँ पे आके देखें और अपनी डील को क्रैक करें। तो अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ भैया के पास और अंदर बात करता हूँ और यहाँ पे आपको बताता हूँ कि क्या क्या फैसिलिटीज़ यहाँ पे मिल जाती है। और अब भैया से बात कर लेते हैं। तो चलिए अब अंदर चलते हैं। ऑलराइट दोस्तों, तो इस टाइम हमने आपको सारी गाड़ियों की डिटेल बता दी। सूरज भाई ने हमारी बहुत अच्छी हेल्प करी। अभी मैं उनसे भी आपकी बात कराऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको मिलवाना चाहूँगा सागर मोटर जिन्होंने शुरू किया था, जो यहाँ के ओनर हैं। तो सर आपका स्वागत है माई कंट्री माई राइड में। सबसे पहले हमारे व्यूअर्स को अपना शुभ नाम बता देंगे? परवीन कालरा। परवीन कालरा सर का नाम है। तो सर आपसे हमारे व्यूअर ये जरूर जानना चाहेंगे कि आपको इस इंडस्ट्री में या इस शोरूम को खोले हुए कितना टाइम हो गया? इस शोरूम को खोले हुए मुझे 20 ईयर्स हो गए। अच्छा। और मैं इस प्रोफेशन में 30 ईयर्स से। प्रोफेशन में सर को 30 साल हो गए हैं। और सर किस किस ब्रांड की गाड़ियों में वैसे आप डील करते हैं? आज के समय हम सभी गाड़ियों में डील करते हैं। अच्छा। 5 लाख रुपए से हमारी स्टार्टिंग है। ठीक है। हाँ, सभी अच्छी गाड़ियों में हम डील करते हैं।
5 लाख रुपए में आपको यहाँ पे गाड़ी मिल जाएगी। और सर यहाँ पे बहुत ही टाइम से, मतलब मैं तो अगर ये कहूँ कि जब ये मार्केट शुरू हुई थी, हाँ, ये अब मार्केट से तब शुरू हुई थी, तब लगा लो 2-4 ही ऑफिस थे यहाँ पर। अच्छा, हाँ, तो शुरुआत से सर बैठे हुए हैं। और अब मैं आपको मिलवाना चाहूँगा जो यहाँ के जो फर्स्ट जनरेशन जो ये टेक केयर करिए, सूरज भाई को आपने वीडियो में देखा था, तो उनसे यहाँ की फैसिलिटीज़ के बारे में जानेंगे। और सर का हम थैंक यू करेंगे, सर ने टाइम निकाल के हमसे बात करी। तो सर थैंक यू सो मच माय कंट्री माय राइट से बात करने के लिए। तो अब हम चलते हैं सूरज भाई के पास और आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देता हूँ, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, आप गाड़ी परचेस करेंगे तो क्या क्या उसकी फैसिलिटीज़ यहाँ पे मिल जाती है, वो सूरज भाई में बताएंगे। और भाई दोस्तों, तो अब देखते हैं, अब हम बैठे हुए हैं सूरज भाई के साथ। तो सबसे पहले इनका थैंक यू करेंगे कि इन्होंने इतनी अच्छी तरीके से हमें सारी गाड़ियों की डिटेल बताई। तो थैंक यू सो मच फर्स्ट ऑफ ऑल। थैंक्स अ लॉट जी सर। तो अब हम बात करेंगे सूरज भाई, हमने सारी गाड़ियाँ तो हमारे व्यूवर्स को दिखा दी हैं। अब हम बात करेंगे, ऑब्वियस सी बात है, जो हमारा व्यूवर्स है वो सिर्फ दिल्ली के नहीं है, एक्चुअली हमारे व्यूवर्स ऑल ओवर इंडिया से हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो गाड़ियाँ लेना चाहते हैं। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि जितनी भी हमने गाड़ियाँ देखी हैं, इन सब गाड़ियों पे फाइनेंस अवेलेबल है? हाँ जी सर, सब कार्स पे हमारी फाइनेंस फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। हमारे टाई-अप्स हैं सारे बैंक्स के साथ, ठीक है। HDFC, ICICI, कोटक महिंद्रा, BMW, इन सब के साथ फाइनेंस फैसिलिटी और सारी फैसिलिटीज़ के लिए हमारे पास टाई-अप्स होते हैं। ठीक है। एंड इसके अलावा हम और भी काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ देते हैं आपको, जैसे कि हम फाइनेंस फैसिलिटी देते हैं और ट्रांसफ़र कार वगैरह का आपकी सब कुछ हम करवा के देते हैं, इंश्योरेंस वगैरह सब कुछ हम करवा के देते हैं। मतलब अगर आप हमसे डील करते हैं तो आपको कहीं पे जाना नहीं पड़ेगा। ठीक है। यू गेटिंग ऑल दी सर्विसेज अंडर वन रूफ। आप बैठेंगे एंड यू फाइनलाइज द कार एंड फिर सारी हेडेक हम आपकी लेंगे। बहुत बढ़िया। और सूरज भाई, एक चीज़ और मुझसे पूछनी थी कि अभी जो हमारे आउट ऑफ दिल्ली से जो व्यूअर देख रहे हैं, अगर फॉर एग्जांपल कोई मुंबई से है, राजस्थान से है, और उनको अब कोई गाड़ी पसंद आती है बट वो फाइनेंस करवाना चाहते हैं, तो क्या उनकी गाड़ी फाइनेंस हो जाएगी? 100% हो जाती है, बस एक दिन का ही फर्क होता है। जैसे दिल्ली के अंदर हम डेली बेस पे लोन करवाते हैं तो 2 to 3 वर्किंग डेज लगते हैं। बाहर का अगर लोन होता है तो 3 to 4 वर्किंग डेज लगते हैं। दैट्स इट, हो जाता है। एवरीथिंग इज। तो भाई, जो भी इस वीडियो को आउट ऑफ दिल्ली देख रहे हैं, तो बहुत ही अच्छी फैसिलिटीज़ आपको मिल रही है सागर मोटर्स पे। यहाँ पे फाइनेंस की फैसिलिटीज़ पैन इंडिया अवेलेबल है, आप जहाँ से भी हो आपकी गाड़ी फाइनेंस हो जाएगी। और एक चीज़ और पूछनी थी, जैसे अगर कोई गाड़ी यहाँ से परचेज़ करता है तो आप गाड़ी के साथ कुछ वारंटी या कुछ किलोमीटर्स की अपनी तरफ से कुछ सर्विसेज वगैरह देते हैं? हमारी तरफ से आपको रिटर्न में गारंटी होती है नॉन एक्सीडेंटल और ओरिजिनल किलोमीटर्स की। Okay. और प्लस में अगर आप, हमारी सारी कार्स जो होती हैं वो सर्टिफाइड होती हैं और कंपनी से सर्टिफाइड होती हैं। और उसके अंदर क्या होता है, उसके बेसिस पे अगर आप चाहो तो वारंटी वगैरह सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं। ठीक है। और वारंटी जो होती है वो अलग अलग कंपनीज के साथ टाई अप है, कुछ 6 months एंड 1 year। जैसी आप वारंटी चाहो वैसे आपको मिल जाएगी। वो अवेलेबल होती है 100% बिकॉज इट्स अ सर्टिफाइड कार। ओके, तो वैसे अपने पास सारे ब्रांड की गाड़ियाँ मिल जाती हैं? 100% सर। तो भाई, जैसे कि आपने सुन लिया कि अगर आपके दिमाग में कोई गाड़ी है और आप चाहते हैं कि वो गाड़ी अवेलेबल हो जाए, तो आप सागर मोटर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। एड्रेस डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और साथ साथ भैया का फ़ोन नंबर दिया हुआ है। तो अब इस वीडियो को क्लोज करते हैं और एंड में क्लोज करने से पहले हम भाई का थैंक यू करेंगे कि इन्होंने इतनी हमारी हेल्प करी और इतना टाइम निकाला। तो थैंक यू सो मच। थैंक्स अ लॉट सर। थैंक यू। तो माय कंट्री माय राइट मिलेगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। टिल द टाइम, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय कंट्री माय राइट। सी यू ऑफ, बाय बाय।